लगा लेना। हाँ तो हमें नींद आ जाएगी। हम शाम का परत के टाइम हम जब तक लगाइबे ना तब तक करिए ना लगती है बैठ के फिर रगड़ती है। एक अंगुरी लगाइबे रगड़ के ना मगर हमें आराम ये मिल जाते, एक अंगुरी लगा ले बस हम कुछ सो जाए। अच्छा अच्छा पता नहीं कौन आदत पड़ गई है। हमारे तो ये थोड़ा सत्ता नहीं लगावन देना पड़ी। ये अच्छा गला बहुत खिलाता है सब नशा ही सत्ता नहीं दे रहा है। हाँ तो तुम ऐसे में लगाओ, ये आप फायदा जाके करते हाँ, आप फायदा जाके कर हम ना लगाते सब हैं। लगन दे। अब ये जब ये लगाते हैं तो ये गर्दन अब ऐसे ऐसे रगड़ लेती है। हाँ बहुत रगड़ती है। नहीं, गांठ का जो बता रहे थे ना अभी, गांठ कैसे, ये गांठ कैसी पड़ गई आपकी, क्या हो गया कैसा? ये गांठ पता नहीं हाथ साथ पिरान है तो ये गांठ पड़ गई। अच्छा, इसको तेल को लगाने से गांठ ढीली हुई। अच्छा हम तो फिर यही लगाती हैं जब पिराता है। आज के नहीं भाई बहुत दिन की ये गांठ पड़ी। इनके सब पे बहुत दिन के ये पुरानी है, कम से कम 15-20 साल हो गए। हाँ आज तो हुई ये पुरानी कितनी दवाई करा डाली आपने? बहुत करा डाली बहुत कराए नहीं। बहुत करा डाली बहुत दूर दूर लगे घूमनी आई है। अच्छा तुम वीडियो बनाओ बैठ के। नहीं बताओ नहीं फायदा बाबू। और फायदा नहीं भाई। वीडियो बनाने का मकसद, हमारे चाची सुनो, बस वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि दवाई इतनी कारगर है, लोग इतना डरे हुए हैं क्योंकि कहाँ जहाँ बजाओ तहाँ वो ठग लेते हैं। खा डाली जने कहाँ घूमनी आई। हाँ हाँ, नहीं तो अब इससे तो रिजल्ट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? इस तेल से इससे आराम इससे मिल रहा है और सस्ता भी है। छोटा वाला जो पहले हम दे गए थे कितने का? खैर आराम मिलेगा। अच्छा अच्छा भाई, एक तो जितना हम आपसे 90 रुपये कम दे रहे हैं इतना तो पेट्रोल लग जाता है।